हेलो फ्रेंड्स, दिस इज रुबिया। वेलकम बैक टू माय चैनल। ओके गाइस, सो टुडे आई हैव रियली इंटरेस्टिंग थिंग टू शेयर विद यू गाइस, बट बिफोर दैट डू सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड क्लिक ऑन दैट बेल आइकन सो यू विल गेट नोटिफाइड ईच टाइम आई अपलोड अ न्यू वीडियो। एंड गाइस, इफ यू गाइस आर वंडरिंग दैट व्हाट्स गोइंग ऑन, इट्स माय बर्थडे सीरीज गोइंग ऑन। एंड इन माय बर्थडे सीरीज, लाइक माय बर्थडे इज ऑन 11th अप्रैल एंड आई एम गोइंग टू अपलोड videos every single day till my birthday. So do subscribe and stay tuned on my channel. You'll learn something new from each of my video. So do subscribe. Yes, now let's start with the video. Okay, on my Instagram. Yes, talking about Instagram, if you guys are not following me on my social media, just go and follow. Yes, okay. So on my Instagram, a lot of people ask me that how I started my own business after college, like directly after college, and how am I managing YouTube and my office work and a lot of stuffs in my life. So I have few tips to share with you guys, and if you guys are teenager, then this video is really helpful for you guys, because I'm going to share something which I have experienced and which I have learned, and I'm really grateful for this. So yes, let's start. Background for the people who don't know me, I have done engineering in computer science. And I have my own business, that is of, I have an creative digital agency. Yes, my own company known as Star Princess. And in that, what we do is, and my own YouTube channel, as you guys can already see. Yes, in my business, what we do is, we make websites, we make applications, we make web applications, we design stuff, we manage social media, and in short, creative digital agency, yes. And yes, I have my own office and people working over there. I have my own team and a lot of stuffs. I'll put my office tour within few days, so stay tuned on my channel. So I'll put the Instagram link in the description box in case if you are interested, you can contact there or you can just have a look over my business. Yes, so that's the thing. Now what happened is that when I passed my 10th, I started working. Like I did like 2-3 months I did tuitions, and after 2-3 months what I did is I started my creative work. I started designing few things and I learned, I was continuously learning. And parallelly what happened is I was doing my engineering, and engineering was something which I wanted to do since my childhood. So yes, that's a different story why I wanted to become an engineer. But yes, I wanted to become an engineer and ये मेरा hobby था, तो मैं दोनों साथ साथ में करती थी. I used to manage, and the best part about engineering colleges is that Saturday Sunday we have week off. You won't believe. Yes, school में भी मुझे Saturday Sunday छुट्टी थी, and college में भी मुझे Saturday Sunday छुट्टी थी, and I am really grateful for that. I can say that's the only reason, only because मुझे Saturday Sunday छुट्टी थी, I am here where I am. Yes, and I have used every single minute of my weekend. Trust me on this. आप ही सोचो, एक महीने में चार weekend होते हैं, that is 8 days. If you work 8 days, एक साल में you are working so many days. You are working extra so many days. So Monday to Friday I used to like concentrate on my college, and I wasn't that great student, but I wasn't that dumb student as well. I was an average student. Like 10 pointers may say I used to get 8 pointers, 7.5 to 8 pointers I used to get, and I was pretty happy with that. My family was also pretty happy with that. Theek hai, ladki kar rahi hai. And now what happened is that jaise jaise mera engineering khatam hone aaya, I was learning few things. I started in my last year YouTube, तो मैंने पहले ही स्टार्ट कर दिया था. इन माई, वेन आई वॉज इन इंजीनियरिंग सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर, आई स्टार्टेड यूट्यूब. सो वो मैं संडे करती थी. नाउ माई बिजनेस, आई लिटरली वॉन्टेड टू डू अ बिजनेस, आई वॉन्टेड माई ओन कंपनी. एंड मुझे पता था अगर इंजीनियरिंग खत्म हो गया, जॉब प्लेसमेंट स्टार्ट हो गया, जॉब लेना ही पड़ेगा. सो वॉट आई प्लान्ड इज दैट जॉब लेने से पहले, इफ आई स्टार्ट अर्निंग दैट सेम अमाउंट, लाइक फ्रेशर को जितना भी मनी मिलता है, अगर मैं उतना अर्न कर लूँ बिफोर प्लेसमेंट्स, सो आई एम लाइक ओके, आई कैन गो अहेड विथ माई बिजनेस. सो आई स्टार्टेड टेकिंग फ्री लांसिंग वर्क फ्रॉम यर एंड देर, एंड माई फ्रेंड्स हैव हेल्प मी अलॉट. लाइक फ्यू ऑफ माई फ्रेंड्स, यस फ्यू ऑफ फ्रेंड्स जो रहते हैं क्रिप करते हैं,
But few friends were really helpful. They helped me a lot. My family helped me a lot. They gave freelancing work from here and there and ho gaya. So at the end of my last year, I was earning half of the amount. Half nahin, matlab you can say 70% of the amount which companies were offering fresher. So now the point was how to convince family. फैमिली को मैंने एक ही चीज़ बोला, अभी कॉलेज के साथ आई एम अर्निंग 70% ऑफ वॉट दे आर ऑफरिंग, फिर तो कॉलेज भी नहीं रहेगा, सो आई वुड ऑब्वियसली अर्न लिटिल मोर. तो मैंने कन्विंस तो कर लिया एंड माई पेरेंट्स वर प्रीटी गुड विद दैट, जो भी करना है करो लाइफ में, इट्स ओके, बट डू समथिंग प्रोडक्टिव. दे जस्ट सेड दिस थिंग. सो आई स्टार्टेड माई बिजनेस आफ्टर दैट डायरेक्टली. एंड यस, कुछ लोग रहते हैं लाइक माई फ्यू फ्रेंड्स, फ्यू फैमिली मेम्बर्स, दे वर लाइक क्यों बिजनेस कर रही है, जॉब नहीं लिया, ये नहीं लिया, वो नहीं लिया, शी इज डूइंग रबिश, क्या करती है यूट्यूब पे, ये वो सब ने बहुत बोला. बट एट द एंड आई एम हैप्पी विथ वॉट आई एम डूइंग एंड आई एम रियली ग्रेटफुल फॉर ईच एंड एवरी थिंग आई हैव लर्नड ऑल दिस ईयर्स. सो टिप्स फॉर यू गाइज, अगर कुछ भी करना है कॉलेज के बाद, कॉलेज के साथ स्टार्ट कर लो. ओके, सो आई वुड सजेस्ट यू गाइज कि वो जो कॉलेज का टाइम रहता है ना, वो हमेशा एक्स्ट्रा टाइम रहता है. जस्ट इमेजिन, आप और आपके फ्रेंड दोनों जो भी कोर्स कर रहे हो, फॉर एग्जाम्पल बीकॉम कर रहे हो, दोनों बीकॉम करके सेम लेवल पे रहोगे, लेकिन आपने कुछ एक्स्ट्रा किया है कॉलेज लाइफ में, फॉर एग्जाम्पल इंटर्नशिप किया है, अपने बिजनेस के लिए फ्रीलांसिंग वर्क किया है, या तो कुछ नहीं तो बिजनेस के लिए सीख लिया है, तो आफ्टर कॉलेज यू कैन स्टार्ट योर लाइफ really fast. For example, अगर आप college के बाद सीख रहे हो तो वो एक दो साल उसमें चला जाएगा, फिर उसके बाद you will be settled. But अगर college के साथ कर रहे हो, yes, college के साथ बहुत difficult होता है, trust me on that, but you have to give your that extra to be little extraordinary after college. I hope you get this. बहुत ज़्यादा हो गया, I know, लेकिन this is what it is. मैंने कॉलेज के टाइम पे बहुत एक्स्ट्रा वर्क किया है. मैंने मंडे टू फ्राइडे कॉलेज के पीछे मेहनत की है, लाइक माय ऑब्वियसली इंजीनियरिंग किया है मैंने, तो बहुत असाइनमेंट्स और बहुत कुछ रहता है, वो सैटरडे मंडे टू फ्राइडे कर लिया, सैटरडे संडे वीडियोस दिया, उसके बाद ऊपर से रात को, हर दिन रात को फ्रीलांसिंग वर्क किया. आई यूज टू स्लीप लिटरली वेरी लेट एंड वेक अप अर्ली, बिकॉज मेरा सुबह 8 बजे का कॉलेज था एंड माई कॉलेज वॉज 1.5 आवर फार फ्रॉम माई होम, तो मुझे ट्रैवलिंग में भी उतना टाइम जाता था. सो वो जो एक्स्ट्रा वर्क किया रहता है ना, वही हेल्प करता है लाइफ में. सो ऐसा नहीं है, डोंट बी डिसहार्टेंड कि जिसका कॉलेज ख़त्म हो गया है वो लोग क्या करेंगे, इट्स ओके, बाद में भी हो ही जाता है, लेकिन वो थोड़ा फास्ट होता है अगर हम लोग ने कॉलेज के साथ, एंड आप मैनेज कर पाते हो टाइम, यू लर्न टाइम मैनेजमेंट, दैट्स रियली इंपॉर्टेंट. एंड ट्रस्ट मी, कीप पेशेंस, ऑल योर एफर्ट्स विल कम वन और द अदर डे, उसके रिजल्ट ज़रूर आएंगे. इवन आई एम वेटिंग, लाइक मैंने भी इतना कुछ अचीव नहीं किया है, मेरे कॉलेज ख़त्म हुए 2-3 ईयर्स हो गया है, एक साल तो कोरोना में ही चला गया, बट फिर भी लाइक आई एम हैप्पी एंड सेटिस्फाइड विद माई लाइफ एंड आई नो मैंने जो भी हार्डवर्क किया है सम और द अदर वे इट इज़ हेल्पिंग मी आउट, सो इट विल हेल्प यू आउट. सो येस, दिस इज़ हाउ आई डू, दिस इज़ हाउ आई मैनेज एंड दिस इज़ हाउ आई हैव स्टार्टेड. सो अगर लाइफ में कुछ करना है तो ऑलवेज रिमेंबर, गिव दैट लिटिल एक्स्ट्रा एंड रिमेंबर यू हैव टू मिस समथिंग टू गेन समथिंग, इट्स ऑलवेज. मैंने बहुत सारे ट्रिप्स मिस किए हैं सैटरडे संडे, ऐसा नहीं है एंजॉय कॉलेज लाइफ वापस नहीं आने वाली है, लेकिन मैं ट्रिप्स पे भी गई हूँ, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी है कि मैंने मिस किया है बिकॉज आई वॉन्टेड टू बी प्रिपेयर्ड फॉर समथिंग आफ्टर कॉलेज, तो मैंने ऐसे बहुत कुछ मिस भी किया है एंड आई एम ओके विथ इट. इट्स ओके, अगर मैंने मिस किया है तो मैंने ये अचीव भी किया है, मैंने ये सीखा भी है सामने. सो यू शुड नो, यू शुड कीप द बैलेंस ऑफ योर लाइफ बिटवीन फन एंड वर्क. यस, ऐसा नहीं है कि कॉलेज को इग्नोर कर दो, उसके फ्रेंड्स को इग्नोर कर दो एंड जस्ट स्टार्ट वर्किंग, नहीं, कॉलेज लाइफ वापस नहीं आने वाला है, ट्रस्ट मी. जस्ट इन्जॉय योर लाइफ, कॉलेज लाइफ एज वेल, बट यू कैन डू दैट लिटिल एक्स्ट्रा एज वेल. अभी वो सोचो कि आपको लिटिल एक्स्ट्रा कब करना है और कैसे करना है, यू हैव टू थिंक कि आप इसके लिए क्या कॉम्प्रोमाइज कर सकते हो. हर एक चीज़ के लिए यू हैव टू लूज समथिंग टू गेन समथिंग, रिमेंबर दिस थिंग. येस, बहुत कुछ हो गया, बहुत ज्ञान का पूरा वीडियो हो गया, आई नो, बट येस, मैनी ऑफ यू आर आस्किंग एंड आई वॉन्टेड टू शेयर दिस थिंग्स फॉर द
teens who are watching my video, this will be really helpful for them. And for the people who have just passed 12th and 10th, this is really helpful for you guys. Utilize your time, be productive, don't waste your time, because abhi jo time productively use kiya na, wahi aapko aage chalke kaam aayega. Trust me on this. And aage ka socho, like even for the people who have just passed 10th and are wondering ki kya kare life mein, what to do in life, science lena hai, commerce lena hai, kya lena hai, don't think that. Think aapko life mein karna kya hai, us hisab se select your stream, science, commerce or arts. Life mein karna kya hai wo socho and us hisab se plan your journey. Yes. Plan your journey accordingly. Yes, that was all for today. I hope this video was useful and मैंने I don't know बहुत बकबक कर लिया, बहुत कुछ बोल दिया. I don't know how you guys will feel listening this. But if you guys like this video, do hit like to this video and subscribe to my channel if you haven't already subscribed and click on that bell icon so you'll get notified each time I upload a new video. Yes, that was all for today. Bye bye. See you in next video.